गैंडा, बारहसिंगा, हाथी, सांभर, हॉग, हिरण, चीतल, ककक, जंगली सुअर, रीसस बंदर, लंगूर, सुस्त भालू, नीला बैल, शाही, ओटर, कछुए, अजगर, मॉनिटर छिपकली, मोगर, घड़ियाल आदि। भारतीय उपमहाद्वीप में पाए जाने वाले लगभग 1300 पक्षियों में से 450 से अधिक प्रजातियों को दुधवा रिजर्व में देखा जा सकता है। तो बच्चों, अपना समर वेकेशन दुधवा नेशनल पार्क में मनाएं। यहाँ आए, जानवर देखें। यहाँ रहने, खाने और ठहरने की पूरी व्यवस्था है। वेलकम टू दुधवा नेशनल पार्क।